देखो, इस वीडियो को सीसी कैमरा में रिकॉर्ड हुआ है। इतना छोटा बच्चा को 1 मिनट के लिए भी अकेला मत छोड़ना। ये छोटे बच्चा को पता ही नहीं था ये बाल्टी भरा पानी है। जब सांस नहीं ले पा रहा था तो बच्चा ने शोर मचाया। उसके बाद बच्चा का पापा आया, नहीं तो आज बहुत बड़ा हादसा से बच्चा को बचा लिया। घर के अंदर पानी भरा बाल्टी और डब्बा मत रखना। जाते जाते जय माँ काली का कमेंट में नाम लिख देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और सच्चा 3 मित्रों के साथ वीडियो को शेयर कर देना।